हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप घर पे ही किस तरह से एलईडी बल्ब ठीक कर सकते हो। उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। दोस्तों, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है कि ये एलईडी बल्ब है। मैंने इसे खोल दिया है। आपने कभी इसे खोल कर देखा नहीं होगा। ऐसे ये बस ऐसे ऐसे सिंपल तरीके से होता है। आपने इसे ऐसे खोल लेना है दोस्तों। बस आपने करना क्या है, अगर आपका एलईडी बल्ब खराब हो जाए तो दोस्तों, ये आपको एलईडी बल्ब मैं दिखा रहा हूँ जो ये इस पे छोटी छोटी एलईडी लाइट्स लगी हुई हैं जो आपके एलईडी बल्ब में होती हैं। हर एक मोबाइल में एलईडी बल्ब में, सॉरी दोस्तों, आपने करना क्या है जब आपका एलईडी बल्ब खराब हो जाए तो दोस्तों, आपको ये दिखाई दे रहे हैं एलईडी बल्ब दिखाई रहे हैं। अगर आपकी ये लाइट खराब हो जाए, देखो ये सभी जो लाइट दिखाई दे रही हैं, ये देखो ये देखो ये देखो, इसमें फर्क नहीं दिखाई दे रहा आपको? नहीं दिखाई देगा। बता रहा हूँ क्या फर्क है। अभी मैं बता रहा हूँ दोस्तों आपको क्या फर्क है। इसमें फर्क ये है, इसको देखो, इस पे ये काले रंग का दाग सा है। इसका अर्थ है कि आपकी ये जो बल्ब है ये खराब है दोस्तों। आपने करना क्या, इसे यहाँ से निकाल देना है और इसे निकालने के बाद यहाँ पे ना आपने नया नहीं लगाना दोस्तों, क्योंकि मैं आपको वो तरीका बता रहा हूँ जो आप घर पे कर सको। आपने इसको निकाल कर यहाँ पे काफी से सोल्ड कर देना बस। अब इसे सोल्ड कर दें बस, और कुछ नहीं करना। और दूसरी बात, अगर आप ये भी नहीं करना घर पे तो आप बाजार में ये एलईडी बल्ब लेने तो जाएंगे। आप वहां से एक प्लेट ले लें, जो इसके बीच में होती है, आपको दिखाई दे रही है ये। सिर्फ ये प्लेट ले लें और ये प्लेट ले लें। आप ये प्लेट निकाल निकाल लें ऐसे। दोस्तों देखो, बस ये दो तार इसमें बाकी हैं और ये प्लेट मैंने निकाल ली। बहुत आसानी से निकल जाएगी दोस्तों, कोई बात नहीं। आपने ये प्लेट इलेक्ट्रिशियन की शॉप पे जाकर दिखानी है और उससे ये ले लेनी है नई। और नई लाकर आपने ऐसे ही से यहाँ पे आकर काफी से यहाँ पे ये दो सुराख दिखाई दे रहे हैं दोस्तों, आपको दिख रहे हैं ना, एक ये और एक ये। आपने इधर से इसे डालकर यहाँ पर इधर काफी से इसे शोल्ड कर देना। यहाँ पे काफी से शोल्ड कर दिए यहाँ पे, और आपकी जो एलईडी बल्ब है वो आपके घर पे ही ठीक होगी। दोस्तों, अगर आपको मेरी दी हुई जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना। थैंक यू दोस्तों।